हाँ जी सत श्रीकाल दोस्तों, तुसी देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल दिलजोत परमार। दोस्तों आज दी वीडियो च असीं लैके आए हैं 11th क्लास का इंग्लिश पेपर। ठीक है दोस्तों, ये भी बहुत मांग कर रहे थे, तुसी ये ले आए हैं आपां। सो एक होर पेपर पिया वा, ठीक है, वो मैं पेपर दे एक दो दिन पहला अपलोड कर दूंगा, सो डोंट टेंशन। ठीक है, वो मैनू क्योंकि वो मैनू आया सीगा। ठीक है, ये आपां लेके आए हैं थोड़े लिए, ये भी आ सकता कईयां नूं। सो करते हैं जी ये वीडियो स्टार्ट। सो अर्थ डे इज एनुअल, पहला तो 10 नंबरों का सानूं एक पैरा मिल जूगा। ठीक है, सो पैरे दे मैं थोड़ा थोड़े जे क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, वो सेकंड पैरे दे, ठीक है, दो क्वेश्चन, ठीक है, वो तुसी आप लभ लियो पैरा देख के। सो पहला हैगा जी आह क्वेश्चन कि 10 नंबर दे अपने को पैराग्राफ है, इहनू पढ़ के आंसर देने आ। पैराग्राफ देख लो चंगी तरह, अगे क्वेश्चन करते हैं। सो शुरू करते हैं, अर्थ डे इज एन डैश इवेंट, केड़ा इवेंट आ, एनुअल मतलब साल बाद आंदा वा। नैक्सट आ जूगा जी इट फाउंडड इन, कदों होया सीगा ये लभ्या सीगा, 1969। ठीक है, नैक्सट आ जूगा जी हु इंट्रोड्यूस द आइडिया ऑफ ग्लोबल होलीडे। ठीक है, किने दस्या सीगा कि इहदा ग्लोबल होलीडे मतलब दुनिया च होने चाहिए, जॉन मैकन। नैक्सट आ जूगा जी द फर्स्ट डे सैलीब्रेशन इन, कदों हुई सी, 1970 नूं हुई सी फर्स्ट सैलीब्रेशन। नैक्सट देखते हैं, सो नैक्सट आ जूगा जी पंजवा, इन हाओ मैनी कंट्रीज इज़ अर्थ डे ऑब्जर्वड, किन्निया कंट्रियां ने जिता सी, 175। ठीक है, सो नैक्सट आ जूगा जी नेम द मूवी दैट राइज अवेयरनेस ऑफ द मैनी वे प्यूपल कैन द प्लैनेट ऑन अर्थ। ठीक है, सो यदा आंसर आऊगा जी अर्थ सुमित। ठीक है, नैक्सट आ जूगा जी वट वाज द परपज ऑफ अर्थ डे। ठीक है, तो ये पहली लाइन च ही आ पूरा आंसर, द अर्थ डे इज़ एनुअल इवेंट दैट एम्स टू बी इंस्पायर अवेयरनेस एंड एप्रीशिएशन फॉर अवर एनवायरनमेंट। ठीक है, तो उस तो बाद आ जूगा इन 1972 दैन सैकटरी जनरल यूनाइटेड स्टेट यू डेंट प्रोक्लेम्ड दैट अर्थ डे शुड बी हेल्ड एवरी ईयर। ठीक है, हर साल होना चाहिए, ट्रू। नैक्सट आ जूगा जी राइट टू वर्ड्स, ठीक है, जिदे पिछे फुल लगता हो, सो की कहें जी उन्होंने जोड़ा हों जी अगे लगन वाला उन्होंने कहें प्री। सो दोस्तों इत्थे आऊगा जी अपना ब्यूटीफुल, ठीक है, ब्यूटीफुल जिहड़े अपने पैरां च आए हुए आ। ठीक है, ब्यूटीफुल, ठीक है,
ਤੇ ਪੀਸਫੁਲ ਪੀਸ ਦੋ ਮਿੰਟ ਦੋ ਮਿੰਟ ਦੋ ਮਿੰਟ ਪੀਸਫੁਲ ਦੇਖੋ ਪੀ ਈ ਏ ਠੀਕ ਹੈ ਸੀ ਈ ਐਫ ਯੂ ਐਲ ਸੋ ਹੁਣ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਨੈਕਸਟ ਨੈਕਸਟ ਹੈਗਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਨੈਕਸਟ ਆ ਦੇਖੋ ਮੇਕ ਦਾ ਨਾਊਨਸ ਆਫ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ ਵਰਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਊਨਸ ਬਣਾਉਣਾ ਵਾ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟਡ ਓਬਜ਼ਰਵ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾ ਲਿਓ ਅਤੇ ਹੁਣ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਨੈਕਸਟ ਨੈਕਸਟ ਹੈਗਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਜਿਵੇਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੋ ਇਹਦਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਪਹਿਲਾ ਲਾਈਫ ਔਨ ਅਰਥ ਡਿਪੈਂਡਸ ਅਪਨ ਸੋ ਕੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਜੀ ਰੇਨਫੋਲਸ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਰੇਨਫੋਲਸ ਦੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨੈਕਸਟ ਆ ਜੂਗਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਰੇਨਫੋਲ ਹੋ ਗਈ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਨੈਕਸਟ ਆ ਜੂਗੇ ਵਾਟਰ ਫੈਲਿੰਗ ਸੋ ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਆਹ ਵਾ ਪ੍ਰੀਸਪੇਸ਼ਨ ਨੈਕਸਟ ਆ ਜੂਗਾ ਜੀ ਹਾਂ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਦੋ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਲੱਭ ਲਿਓ ਥਰਡ ਅਤੇ ਫੋਰਥ ਨੈਕਸਟ ਹੈਗਾ ਜੀ ਫੀਲ ਇਨ ਦਾ ਬਲੈਂਕਸ ਵਿਦ ਅ ਸੁਟੇਬਲ ਵਰਡ ਆਫ ਪੈਸੇਜ ਠੀਕ ਹੈ ਫੀਲ ਇਨ ਦਾ ਬਲੈਂਕਸ ਕਰਨੀ ਆ ਇੱਥੇ ਆਊਗਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਐੱਸ ਟੀ ਏ ਆਰ ਵੀ ਈ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਆਜੂਗਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਮੈਚ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ ਵਰਡਸ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਚ ਕਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋ ਕੰਡੈਕਸ ਕੰਡੈਕਸ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਥਿੱਕਨ ਫਾਰਮਨ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਪੀਸਟਨ ਸੋ ਇੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਆਪਣਾ ਹੁਣ ਕਰਦੇ ਜੀ ਨੈਕਸਟ ਨੈਕਸਟ ਆਜੂਗਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਰਾਈਟਿੰਗ ਸੇਲ ਗਰਾਮਰ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੋ ਪਹਿਲਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਯੂ ਲੋਸਟ ਯੂਅਰ ਵਿਸਟ ਵਾਚ ਠੀਕ ਹੈ ਯਸਟਰਡੇ ਇਨ ਸਕੂਲ ਗਰਾਊਂਡ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਵਾਲਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਨੋਟਿਸ ਆ ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਫੋਰ ਸੇਲ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਹੈਗਾ ਜੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਚਲੋ ਕਰੀਏ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਕੂਲ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖ ਦੇਣਾ ਵਾ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਿਖ ਦੇਣਾ ਨੋਟਿਸ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡੇਟ ਲਿਖ ਕੇ ਫਿਰ ਜੋ ਵੀ ਉਹਦੀ ਹੈਡਿੰਗ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕੁਛ ਗੁੰਮ ਗਿਆ ਤਾਂ ਲੋਸਟ ਆਜੂਗਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣੀ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਈ ਵੇਸਟ ਵਾਚ ਵਾਜ਼ ਅ ਲੋਸਟ ਯਸਟਰਡੇ ਇਨ ਸਕੂਲ ਪਲੇਗਰਾਊਂਡ ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਟਾਈਟਨ ਵਾਚ ਵਿਦ ਅ ਗੋਲਡ ਐਂਡ ਬਰਾਊਨ ਲੈਦਰ ਸਟ੍ਰੈਪ ਐਨੀਬਡੀ ਹੂ ਫਾਈਂਡ ਇਟ ਸ਼ੁੱਡ ਕਨੈਕਟ ਦਾ ਅੰਡਰਸਾਈਂਡ ਔਰ ਇਨਫੋਰਮ ਐਟ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਠੀਕ ਹੈ ਭਰ ਕੇ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਪੂਰਾ ਨਾਂ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਕਲਾਸ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਥੇ ਪੁਜੀਸ਼ਨ ਆਊਗੀ ਕਲਾਸ ਟੈਂਥ ਸੋਰੀ ਇਲੈਵਨਥ ਹੁਣ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਨੈਕਸਟ ਨੈਕਸਟ ਆਜੂਗਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਯੂ ਆਰ ਰੀਟਾ ਯੂ ਲੀਵ ਐਟ ਇੱਥੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸੈਕਟਰ 9 ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਰਾਈਟ ਅ ਲੈਟਰ ਟੂ ਯਰ ਅੰਕਲ ਫੋਰ ਥੈਂਕਿੰਗ ਫੋਰ ਗਿਫਟ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਇਹਦੇ ਦੂਸਰੀ ਆਪਸ਼ਨ 'ਚ ਹੈਗਾ ਸਪੋਜ਼ ਯੂ ਆਰ ਅਮਿਤ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਇਹ 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਕਿਤਾਬੀ ਕੀੜਾ ਨਾ ਬਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਲਿਖਾਈ ਨੂੰ ਵੀ ਛੱਡ ਕੇ ਗੇਮਾਂ ਖੇਡੇ ਸੋ ਥੈਂਕਿੰਗ ਯੂ ਵਾਲੀ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਊਗੀ 15 ਮੋਡਲ ਟਾਊਨ ਮੋਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਵੀ ਐਡਰੈਸ ਦਿੱਤਾ ਭਰ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਡੇਟ ਆਜੂਗੀ ਫਿਰ ਡੀਅਰ ਅੰਕਲ ਲਿਖ ਕੇ ਆਈ ਐਮ ਵੈਰੀ ਹੈਪੀ ਟੂ ਰਿਸੀਵ ਅ ਲਵਲੀ ਬਰਥਡੇ ਗਿਫਟ ਫਰੋਮ ਯੂ ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਵੇਸਟ ਵਾਚ ਡੀਅਰ ਅੰਕਲ ਆਈ ਬੈਡਲੀ ਨੀਡਡ ਅ ਵੇਸਟ ਵਾਚ ਆਈ ਆਫਟਨ ਗੋਟ ਲੇਟ ਫੋਰ ਸਕੂਲ ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਹੈਲਪ ਮੀ ਟੂ ਰੈਗੂਲੇਟ ਮਾਈ ਡੇਲੀ ਵਰਕ ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਆਲਸੋ ਹੈਲਪ ਮੀ ਇਨ ਟੂ ਮੈਨੇਜ ਟਾਈਮ ਡਰਨਿੰਗ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨੇਸ਼ਨ ਆਈ ਸ਼ੈਲ ਕੀਪ ਇਟ ਵਿਦ ਗ੍ਰੇਟ ਕੋਰ ਆਈ ਥੈਂਕ ਯੂ ਫਰੋਮ ਮਾਈ ਕੋਰ ਆਫ ਮਾਈ ਹਾਰਟ ਫੋਰ ਦਿਸ ਲਵਲੀ ਗਿਫਟ ਫਿਰ ਯੂਰ ਲਵਲੀ ਠੀਕ ਹੈ ਰਾਹੁਲ ਕੁਮਾਰ ਹੁਣ ਕਰਦੇ ਜੀ ਨੈਕਸਟ ਓ ਨੈਕਸਟ ਆਜੂਗਾ ਜੀ ਦਾ ਫਾਦਰ ਇਜ਼ ਆਇਰਿੰਗ ਦਾ ਕਲੋਥਸ ਫਾਦਰ ਮਤਲਬ ਪਿਤਾ ਜੀ ਕੱਪੜੇ ਇਸਤਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਠੀਕ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਆ ਯੂ ਡੋਂਟ ਨੋਟ ਸੋਰੀ ਯੂ ਡੂ ਨੋਟ ਲਾਈਕ ਮੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਨੈਕਸਟ ਆਜੂਗਾ ਜੀ ਅਧਿਆਪਕ ਨੇ ਟੈਸਟ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਕੀ ਆਊਗਾ ਜੀ ਦ ਟੀਚਰ ਦੇ ਸਪੈਲਿੰਗ ਦੇਖ ਲਿਓ ਯਾਰ ਟੀਚਰ ਡਿਡ ਨੋਟ ਟੇਕ ਟੈਸਟ ਹੁਣ ਕਰ ਦਈਏ ਜੀ ਨੈਕਸਟ ਨੈਕਸਟ ਹੈਗਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਕੀ ਉਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਚਾਹ ਬਣਾਵੇਗੀ ਵਿਲ ਸ਼ੀ ਮੇਕਸ ਠੀਕ ਹੈ ਮੇਕਸ ਦੇ ਸਪੈਲਿੰਗ ਦੇਖ ਲਿਓ ਵਿਲ ਸ਼ੀ ਮੇਕਸ ਟੀ ਫੋਰ ਅਸ ਮੇਕ ਆਊਗਾ ਸੋਰੀ ਟੀ ਫੋਰ ਅਸ ਨੈਕਸਟ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ
नेक्स्ट आ जाएगा जी अपने को फील इन द ब्लैंक्स विद अ सूटेबल डिटरमाइनर। सो किया राम सिंह इज डैश एम ए, ठीक है। सो की होगा इतने एन, ठीक है, एन एम ए। हाउ डैश मिल्क डू यू नीड, हाउ मच आऊगा, ठीक है, हाउ मच मिल्क डू यू नीड। नेक्स्ट देखते हैं, सो नेक्स्ट हैगा जी इट डैश रेन टुमोरो, इट शैल, ठीक है, इट शैल रेन टुमोरो। नेक्स्ट आ जूगा जी वी डैश हेल्प द पुअर, ठीक है, की है शुड, वी शुड हेल्प द पुअर। नेक्स्ट आ जूगा जी चेंज द फॉलोइंग वॉइस, ठीक है। सो पहला हैगा जी आई एम बाइंग अ बुक, ठीक है। सो यदा की होगा जी, यदा हैगा जी अ बुक, यार अ बुक इज बीइंग बीइंग, ठीक है, बॉट बॉट बाय मी, ठीक है। ये हो गया जी अपना कंप्लीट। हुण आ गया जी नेक्स्ट लर्न योर लैसन, यदा की होगा जी। सो यदा होगा की होगा लैसन लर्नड बाय हिम, ठीक है, लैसन लैसन्स लर्न बाय हिम, लर्न बाय हिम, ठीक है। हुण कर दें जी नेक्स्ट हिम आऊगा, ठीक है, हिम थोड़े चंगी तरह नहीं पाया। शी डज हर शी डज हर ड्यूटी वैल, ठीक है, इनू पास्ट च लैके जाना। सो इत की आऊगा डज की जगह आऊगा जी अपना डिड, ठीक है, शी डिड हर ड्यूटी वैल। नैक्सट आ जूगा जी आई हैव टेकन माई ब्रेकफास्ट, ठीक है। सो इत की आऊगा जी, इतने आऊगा जी आई एम टेकिंग, ठीक है, आई एम टेकिंग, ठीक है, समझ लग गई होगी। आई हैव टेकन की जगह आई एम टेकिंग माई ब्रेकफास्ट। नैक्सट करते हैं जी, नैक्सट हैगा जी हाउ मैनी पीपल, सो लैक्चरर की बुक का आ जूगे क्वेश्चन, 12 आ जाएंगे शुरू च। सो हैगा जी हाउ मैनी पीपल वर देयर ऑन पैनल, ठीक है, किन्ने सिगे, सिक्स सिक्स पीपल सिगे। सो नैक्सट देखते हैं, नैक्सट हैगा जी हाउ मैनी पीपल वर देयर ऑन द इंटरव्यू पैनल, किन्ने सिगे, छे। नैक्सट हैगा जी जे आर डी टाटा ओनर की सीगा, टाटा इंडस्ट्रीज का, द पोर्ट्रेट ऑफ अ ग्रैंड लेडी की सी मेंटल पीस ते टंगी हुई सी, ठीक है। नैक्सट हैगा जी द ऑथर वेंट टू स्कूल इन द सिटी, किते जांदा सीगा बाय बस। नैक्सट हैगा जी द एस्ट्रोलॉजर कैरीड ऑन हिज वर्क, ठीक है, अंडर अ ट्री, ठीक है। नैक्सट आ जाता जी अपना बलदेव एस एक्स लुकड वेरी फ्रैगल, ठीक है, फ्रैगल मतलब कमजोर। नैक्सट देखते हैं, नैक्सट हैगा देर वाज अ शॉपिंग सेंटर बैक ऑफ द रेलवे स्टेशन, फॉल्स, ठीक है, वो जंगल च सीगा। नेम ऑफ द राइटर चैप्टर जेंडर ब्यास की सी, सुधा मूर्ति। नैक्सट आ जूगा जी हु रोट द स्टोरी एन स्टोजर डे, किने लिखी है जी, आर के नारायण। हाउ मैनी ईयर्स डिड द ऑथर स्टडी अब्रॉड, किन्नी ईयर्स, फाइव। नैक्सट हाउ ओल्ड वाज टैम्बो, टैम्बो किन्ने साल का सी, 12 ईयर्स। द स्टोजर हैड स्टंब अ मैन, गुरु नायक, ट्रू। नैक्सट करते हैं जी, सो दोस्तों ये थानू आ जड़ी चीज़ दिती हुई है अपनी पोएम चो दिती हुई है, पर आनी नहीं गई, ठीक है, ये क्वेश्चन आंसर दिते हुए आपू आऊगा एक स्टेंजा जी तो आप क्वेश्चन निकलने हैं। सो स्टेंजा कि आऊगा जी अपने आऊगा जी फस्ट का स्टेंजा लिट की है यार वह लाइनस रिटन इन स्प्रिंग, ठीक है, वह फस्ट जोड़ा है वा स्टेंजा याद कर लियो, वो मैं थानू दूसरे पेपर से दिखाऊंगा जोड़ा पेपर मैनू आया हुआ वा वो पेपर से है वा, ठीक है। तद तक हूँ आप कर दें जी नैक्सट, नैक्सट हैगा जी अपने उपा गुप्ता या फिर माई मदर का करना वा जी सेंट्रल आइडिया, चलो कर दें, ये हैगा जी माई मदर का, ठीक है। सो हूँ कर दें जी, मदरस डे का हो गया, हूँ कर दें नैक्सट। सो दोस्तों बहुत सौखा वा ए आला कर लियो, ठीक है। उपा गुप्ता इज़ अ ब्यूटीफुल पोएम रिटन बाय रविंद्रनाथ टैगोर, इट गिव्स अ गुड मैसेज। उपा गुप्ता वाज अ ट्रू ऐसा मतलब वह की कहें उन्होंने चेला, मतलब चेला नहीं यार गलत बोलता, जोड़ा बुद्ध बुद्ध सके बुद्ध महात्मा बुद्ध वह चेला सगा। ही वॉज अ फॉर गिविंग बाय नेचर, ही हैड वंडरफुल सैल्फ कंट्रोल, ही फैल्ट नो हैजीटेशन इन नर्सिंग अ वूमेन हू वॉज सफरिंग फ्रॉम अ हॉरिबल डिजीज। दिस पोएम इज़ अ ग्रेट ट्रिब्यूट टू उपा गुप्ता। हूँ कर दें जी नैक्सट,
सो दोस्तों ये जिन्हें भी क्वेश्चन है सारे तुम देख लो पहले वाले। सो चलो देखते हैं सैक्शन ए चो है वट टाइप ऑफ क्वेश्चन वाज ऑथर आस्ड बाय द इंटरव्यू पैनल। ठीक है वट डिड दे हैव फॉर ब्रेकफास्ट। ठीक है नैक्सट हैगा जी अपना वट इज़ डिसिप्लिन। नैक्सट हैगा जी वैन डिड सुधा फर्स्ट सी मिस्टर जे आर डी टाटा। नैक्सट हैगा जी वाई डिड ग्रैंड मदर ऑलवेज गो टू स्कूल विद ऑथर। चलो देखिए तो जड़ा सीगा जी क्वेश्चन ने पैनल ने केड़े क्वेश्चन आस्क किए। सो यदा आंसर हैगा जी द पैनल आस्ड हर टेक्निकल इंटरव्यू। ठीक है हूँ करते जी नैक्सट तो सीगा जी उन्होंने को नैक्सट सीगा वट डिड दे है फॉर। ठीक है रोट खान नू की सीगा द पोर्ट्रेट ऑफ लेडीज दे हैड थिक स्टेल चपातीस विद बटर एंड शुगर स्प्रेड ऑन इट। सो वट इज़ डिसिप्लिन यदा आंसर हैगा जी डिसिप्लिन इज कंट्रोल ऑन लिबर्टी इट ट्रेन्स पीपल टू ओबे रूल्स ऑर्डर इज इट इज़ नैसेसरी इन एवरी फील्ड ऑफ लिबर्टी। ठीक है हूँ करते हैं नैक्सट। सो उस तो बाद जी सुधा फर्स्ट मीट विद जे आर डी आला सुधा फर्स्ट मीट जे आर डी टाटा इन हिज ऑफिस ऑन फर्स्ट फ्लोर ऑफ बंबे हाउस। हूँ करते हैं जी नैक्सट। नैक्सट जी दादी का तो जाती सी स्कूल। सो बिकॉज द स्कूल वॉज अटैच टू टैंपल वेयर शी रीड होली बुक्स। सो हूँ करते हैं जी नैक्सट। नैक्सट हैगा जी अपना वट वॉज द एस्ट्रोलॉजर प्रोफेशनल इक्विपमेंट। ठीक है सो नैक्सट हैगा जी वट बलदेव एक्स लाइक। ठीक है वाई डिड बलदेव नॉट रन अवे फ्रॉम द टाइगर। ठीक है जी नैक्सट हैगा जी वट वेयर डिफरेंट नेम्स बाई गिवन वेंडर ऑफ फ्राइड ग्राउंड नट्स टू हिज ग्राउंड नट्स। चलो देखते हैं तो दी प्रोफेशनल इक्विपमेंट्स की सीगियाँ इनकलूडेड कोरिशल्स मैजिकल चार्ट एंड नोटबुक एक्सेट्रा। नैक्सट सीगा जी तो यद आंसर हैगा जी द एस्ट्रोलॉजर कैरिड होन बिजनेस विद सॉरी आह वाह ही कॉल्ड दैम बंबे आइसक्रीम दिल्ली आलमंड एंड राजा डेलसी। हूँ कर दें जी नैक्सट। सो नैक्सट सीगा बलदेव की एक्स के हो जी सी इट वॉज रैगल टू लुक बट डेडली वैन यूज। ठीक है हूँ नैक्सट कर दाँ। सो सीगा जी वो भजेगा तो नहीं सी जी चेर शेर नू देख के। सो इतने देख लो बिकॉज द ही न्यू डैट डार्क द टाइगर वुड बी मोर श्योर फुटड एंड वुड सून अपन हिम फ्रॉम हिम बिहाइंड। एक तो हैकलान लग जाता जो वीडियो बनती है। सो उस तो बाद अपने वड्डे क्वेश्चन आ जाएंगे जो तीन तीन नंबर के होंगे। ठीक है सो यद आंसर पहला देख लो गिव अ ब्रीफ पेन पोर्ट्रेट ऑफ ग्रैंड मदर या फिर डिस्क्राइब सुधा लाइफ एज अ स्टूडेंट एट इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस बेंगलोर। ठीक है सो सुधा की लाइफ किमें सी। सो यद आंसर हैगा जी सुधा वॉज अ यंग एंड बोट ब्राइट गर्ल। ठीक है शी वॉज डूइंग हर मास्टर कोर्स इन कंप्यूटर साइंस इंडियन इंस्टीट्यूट। ठीक है शी वॉन्टड टू गो डेकोरेट कंप्यूटर साइंस। ठीक है अब्रोड जाना चाहती सी ये। ठीक है कली कुड़ी सी शी वॉज स्टेइंग एट लेडी होस्टल सुधा वॉज बोल्ड एंड इज लास्टिक हर लाइफ इज अ स्टूडेंट एंड फुल ऑफ जॉय। ठीक है सो यही हूँ कर दिए जी नैक्सट। ग्रैंड मदर का पोर्ट मतलब जोड़ा हैगा जी ब्रीफ पेन पोर्ट्रेट यह हैगा जी ग्रैंड मदर वॉज द मेन करैक्टर ऑफ द पोर्ट्रेट ऑफ अ लेडी। ठीक है रिटन बाय कुशवंत सिंह शी वॉज अ ओल्ड वूमैन। ठीक है जो भी ये लिखा हुआ सारा तुम देख लियो। ठीक है हूँ कर दिए जी नैक्सट। तो अपना नैक्सट हैगा जी राइट स्कैच टू द ऑथर। ठीक है सॉरी ऑथर नहीं ऑफ द एस्ट्रोलॉजर एंड बलदेव। चलो करते हैं पाँच नंबर हो जाएंगे राइटिंग दे खत्म पेपर। सो यदा आंसर तुम देख सकते हो द एस्ट्रोलॉजर इज़ द मेन करैक्टर ऑफ द एंड स्टोरी। ठीक है दिस इज़ एन इंटरेस्टिंग स्टोरी द एस्ट्रोलॉजर लिव्स अ सिंपल ही बिलोंग्स टू अ विलेज हिज फोर फादर वॉज अ फार्मर ही बिकम एस्ट्रोलॉजर नॉट बाय चॉइस बट बाय कंप्लेशन ही वॉज अ कोरिशल्स एज मैजिकल चार्ट नोट बुक। ठीक है सारा तुम पढ़ लेना वा। ठीक है सो हूँ कर दें जी नैक्सट। नैक्सट सीगा जी अपना बलदेव का मतलब स्कैच पोर्ट्रेट। सो नैक्सट देखते हैं जी यदा बलदेव वॉज अ वॉचमैन एट अ रिमोट भी ना लिखो ट्राइबल रूलर सॉरी तुम इतने लिख सकते हो एट रेलवे स्टेशन। ठीक है बहुत सौखा रहेगा ही इज फर्स्ट ड्यूटी वॉज शो सिग्नल टू द ट्रेन्स एंड सैकेंड ड्यूटी सी द लैंप वॉज बर्निंग एट नाइट। ठीक है ये दो ड्यूटी सीगा ही वॉज अ ट्राइबल मैन सो ये सारा कुछ लिख देना वा। हूँ कर दे नैक्सट। सो दोस्तों इन्ना की ये पेपर सीगा जी वीडियो वधिया लगी हुई तो लाइक कर दियो चैनल कर दियो सबसक्राइब। चलो दोस्तों चंगा बाय।